चिंकी चिड़िया सपनों में जीने वाली चिड़िया थी। फिर इसके लिए चाहे उसे कितना ही नीचे क्यों ना गिरना पड़े। चिंकी चिड़िया की शादी एक मिडिल क्लास फैमिली में हुई। उसका पति कालू कौवा उसे बहुत प्यार करता था और कोशिश करता था कि उसकी सभी डिमांड्स पूरी कर सके। ऐसे ही एक दिन चिंकी अपने पति कालू कौवे से कहती है, आप मेरे लिए बनारस से साड़ी तो लेकर आए नहीं जो कल मैंने बाजार में देखी थी। आपको ना घर के सारे काम याद रहते हैं, लेकिन अगर मैं कुछ मांगू तो आप भूल ही जाते हैं क्या? चिंकी माई डार्लिंग, मैं कभी कुछ नहीं भूलता, लेकिन मेरे पास कुछ पैसे कम पड़ गए थे, इसलिए तुम्हारी साड़ी नहीं लेकर आ पाया। कल पक्का ला दूंगा। सॉरी यार, गुस्सा क्यों करती हो? अच्छा, मेरे लिए पैसे खत्म हो गए थे जो अपनी बहन के लिए सोने के कंगन बनवा कर लाए हैं। बेवकूफ मत बनाया कर मुझे। बहन का सामान लाने में तो आपके पैसे खत्म नहीं होते, लेकिन अगर मैं कुछ मांग लूं तो सारे पैसे खत्म हो जाते हैं। कालू कौवा प्राइवेट कंपनी में जॉब करता है। उसकी माँ सुंदरी कौवे की पेंशन और कालू की सैलरी से घर का खर्चा चलता है। कालू कौवा अपनी बहन टुनटुनी चिड़िया की शादी के लिए भी बचत करके पैसे जोड़ता है, लेकिन चिंकी चिड़िया दुनिया की चकाचौंध में बराबर खोई रहती है। महंगी महंगी गाड़ियों में बैठना, होटल्स में खाना और किटी पार्टी ज्वाइन करना, महंगे महंगे ज्वेलरी पहनना, ये लग्जरी लाइफ उसका पीछा ही नहीं छोड़ रही थी। इसीलिए वो अपने पति को दिन रात सुनाती रहती है। एक दिन, हाँ जी, कल आपका ऐप है ना, तो कल हम कहीं बाहर घूमने चलेंगे। ठीक है चिंकी, मैं बाकी सबको भी बोल देता हूँ, घर में सब तैयार हो जाए। तुम माँ और टुनटुनी साथ मिलकर अच्छा सा खाना भी बना लेना, हम खाना पैक करके ले जाएंगे। कहानी जी, कभी भी आप कंजूसी करना छोड़ दीजिए। कल हम सब बाहर ही खाना खा लेंगे, पर इससे आपकी दौलत में कोई कमी नहीं हो जाएगी। चिंकी, अगर मैं पैसे कम खर्च करता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं कंजूस हूँ। और मैं टुनटुनी चिड़िया की शादी के बारे में भी तो सोचना है, और आजकल देखो ना कितनी महंगाई है। कालू कौवा इस तरह से चिंकी चिड़िया को समझाता रहता था, लेकिन चिंकी चिड़िया कभी कोई बात समझने को तैयार ही नहीं हुई। फैमिली बाहर घूमने गई। पूरी फैमिली पार्क में बैठकर खाना खा रही थी कि तभी चिंकी चिड़िया की नजर एक अमीर पक्षी बंटी कबूतर के ऊपर पड़ी। बंटी कबूतर अपने कुछ पक्षी दोस्तों के साथ वहां पर आया था और वो इतना हैंडसम लग रहा था कि चिंकी चिड़िया की नजर तो उस पर से हट ही नहीं रही थी। अगले दिन चिंकी चिड़िया मॉल शॉपिंग करने गई। मॉल में भी उसकी मुलाकात बंटी कबूतर से हो गई। चिंकी चिड़िया बंटी कबूतर से बोलती है, सुनिए जी, कल आप पार्क से आए थे ना अपने कुछ दोस्तों के साथ? आप भी थी क्या कल वहाँ पे? मैंने देखा तो था आपके साथ आपकी फैमिली थी शायद ना, आपके मम्मी पापा और आपके भाई बहन। नहीं नहीं नहीं, मेरे साथ मेरे सास ससुर, मेरे हस्बैंड और मेरी ननद थी। ओह अच्छा, तो आप शादीशुदा है। वैसे आपके पति क्या काम करते हैं? जी, मैं शादीशुदा हूँ। मेरे पति प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं। अब बंटी कबूतर और चिंकी चिड़िया का बातों का सिलसिला आम हो गया था। बंटी कबूतर का रहन सहन और उसकी धन दौलत ने चिंकी चिड़िया को बहुत ही ज्यादा प्रभावित किया और उन दोनों की नजदीकियां बढ़ने लगी। बंटी कबूतर के साथ अच्छे अच्छे होटलों में खाना खाना, महंगी महंगी कारों में घूमना, महंगे तोहफे लेना, डायमंड की ज्वेलरी पहनने का दौर शुरू हो चुका था। एक दिन कालू कौवे ने अपनी पत्नी चिंकी चिड़िया के गलों में महंगा हार देखा तो उससे पूछा, चिंकी, तुम इतना महंगा हार कहाँ से लेकर आ गए? जहाँ तक मुझे याद है मैंने तुम्हें इतने पैसे तो कभी नहीं दिए जो तुम अपने लिए इतना महंगा हार खरीद सको। कालू कौवे की बात सुनकर चिंकी चिड़िया के चेहरे का रंग तो उड़ ही गया। उसने बात को संभालते हुए कहा, कालू जी, तो मैंने अपनी बचत के पैसों में से खरीदा ये हार। हाँ। अच्छा चिंकी, तुम बचत भी करते हो? मुझे तो हैरानी है। अब कालू कौवे के ऑफिस जाने के बाद चिंकी चिड़िया किसी न किसी बहाने से घर से बाहर जाने लगी। एक दिन जैसे तैसे करके चिंकी चिड़िया बंटी कबूतर से मिलती है और उससे कहती है, बंटी, अब मुझे लगता है हमारा मिलना मुश्किल है। मेरे ससुराल वाले मुझे घर से निकलने नहीं देते। उन्हें ना मुझ पर शक होने लगा है। चिंकी, तुम मुझे पहले क्यों नहीं मिली? अगर तुम मुझे पहले मिली होती तो मैं तुमसे शादी करता, फिर तुम्हें रोकने टोकने वाला ना कोई नहीं होता। अच्छा, तो आप शादी क्यों नहीं कर सकते? इसलिए कि मैं पहले से शादीशुदा हूँ। चिंकी चिड़िया की बात सुनकर बंटी कबूतर कुछ देर चुप रहता है। बोलो ना बंटी, तुम चुप क्यों हो? मेरी बातों को जवाब दो। कर तो सकता हूँ, लेकिन क्या तुम मेरे लिए अपने परिवार को छोड़ सकती हो? अपने पति को बुला सकती हो? नहीं ना, इसीलिए जैसा चल रहा है वैसा चलने दो। चिंकी चिड़िया चुपचाप अपने घर आती है और घर जाकर अपने पति से तलाक मांगने लगती है, लेकिन कालू कौवा तलाक देने से मना कर देता है। चिंकी, जब मेरी बहन टुनटुनी की शादी नहीं हो जाती तब तक मैं तलाक नहीं दूंगा। अब चिंकी चिड़िया घर वालों को परेशान करना शुरू कर देती है। वो खाने में कभी नमक ज्यादा डाल देती तो कभी मिर्च, पर इससे घर वालों को कोई फर्क नहीं पड़ता और चिंकी चिड़िया को घर में झगड़ा करने में कोई मौका नहीं मिलता। चिंकी ये सब देखकर मन ही मन सोचती है,
इनको तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। अब मैं भी इनको जीना हराम कर दूंगी। अब चिंकी चिड़िया ने अपने घर वालों की जान से खेलना शुरू कर दिया। एक दिन उसने सीढ़ियों पर तेल गिरा दिया और तेल गिराने के बाद सुंदरी कौवी सीढ़ी से उतर ही रही थी, तभी उसका पैर फिसल गया और उसका पैर फ्रैक्चर हो गया। उसने कई महीनों के लिए बिस्तर पकड़ लिया। ऐसे ही समय गुजरता गया और एक दिन घर वालों ने फैसला किया। सुंदरी कौवी कालू कौवे से कहती है, कालू, इससे पहले चिंकी बहू इस घर में से किसी की जान लेना तो इसे तलाक दे दे बेटा। माँ, लेकिन मैं टुनटुनी की शादी से पहले ये सब नहीं कर सकता। टुनटुनी का रिश्ता होने में बहुत परेशानी होगी और जंगल के सभी पक्षी क्या कहेंगे। लेकिन बेटा, चिंकी बहू की नजरों में तेरे प्यार की कोई वैल्यू नहीं। जब वो तेरे साथ रहना ही नहीं चाहती तो तू क्यों जबरदस्ती कर रहा है उसके साथ। अब उसे जबरदस्ती रोकने का कोई फायदा नहीं। वो तो तेरे छोड़ने से पहले ही जा चुकी है। उसे तो बस तलाक के पेपर चाहिए। अपनी माँ के समझाने पर कालू कौवा तलाक के लिए मान गया और दोनों पति पत्नी कानूनी रूप से अलग हो गए। चिंकी चिड़िया तलाक होने के बाद बहुत खुश थी, लेकिन कालू कौवा बहुत दुखी था। उसे तो चिंकी चिड़िया के साथ बिताए पल बहुत याद आते थे। तलाक होने के बाद कालू कौवा चिंकी चिड़िया से कहता है, चिंकी, ये हमारी आखिरी मुलाकात है, इसीलिए मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और हमेशा करता रहूंगा। मुझे लेकिन इस बात का दुख रहेगा कि तुमने मेरे प्यार को कभी समझा नहीं। बस मुझे इस बात की खुशी है कि तुम खुश रहो और हमेशा खुशी रहना। अब मैं चलता हूँ। इतना बोलकर कालू कौवा उदास मन से वहां से चला गया। चिंकी चिड़िया खुशी खुशी तलाक के पेपर लेकर बंटी कबूतर के पास गई। देखो बंटी, आखिरकार लाख कोशिशों करने के बाद मुझे मेरे ससुराल वालों से मुक्ति मिल ही गई। मेरे पति ने मुझे डिवोर्स दे दिया। अब हम दोनों आजाद हैं। अब हम शादी कर सकते हैं। हमें कोई रोक नहीं टोकने वाला नहीं। चलो तुम जल्दी से आराम से शादी कर लेते हैं। क्या चिंकी, क्या बचपना है। मैंने तुमसे शादी करने के लिए कोई वादा नहीं किया था और तुमने अपने पति से तलाक लेने से पहले मुझसे पूछा था क्या। बंटी, तुम क्या बोल रहे हो? तुमने तो मुझे कहा था तलाक लेने के लिए। अरे चिंकी, मैंने तुमसे तलाक लेने के लिए कहा और तुम इतनी जल्दी मान गई। जब तुम अपने परिवार की नहीं हुई, अपने पति की नहीं हुई, तो तुम मेरी क्या होगी। हाँ, तुम्हें पैसों के अलावा किसी चीज से प्यार नहीं है। तुम एक लालची औरत हो। बंटी कबूतर चिंकी चिड़िया के मुंह पर ढेर सारे पैसे मारता है और वहां से चला जाता है। उसके बाद चिंकी चिड़िया को अपनी गलती पर बहुत पछतावा होता है। वो अपने अतीत को याद करके आंसू बहाती रहती है। उसे अपने पति से की गई आखिरी मुलाकात याद आती है। अपने पति के एक एक शब्द उसे याद आने लगी। लेकिन अब पछताने से होता क्या है। उसके बाद तो उसके लिए तो चारों रास्ते बंद हो चुके थे। ये थी हमारी आज की कहानी। दोस्तों, क्या आपको पता है चिंकी चिड़िया कालू कौवे से डिवोर्स क्यों लेती है? अगर आपको पता है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।